नमस्कार, मैं हूं साक्षी। आप बने हुए हैं बिहार वाणी के साथ। आज पूर्व प्रधानमंत्री स्वर्गीय अटल बिहारी वाजपेयी के द्वारा देखे गए सपने को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पूरा किया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से 516 करोड़ की लागत से निर्मित कोसी महासेतु का उद्घाटन किया और सुपौल के सरायगढ़ से आसनपुर कुपाहा के बीच ट्रेन को रवाना किया। इसके साथ ही कोसी क्षेत्र में मिथिलांचल का सीधा रेल मार्ग से जुड़ाव हो जाएगा। 86 सालों बाद 2 भागों में विभक्त मिथिलांचल रेल मार्ग से जोड़ा जाएगा। इस महासेतु की शुरुआत होते ही निर्मली से सरायगढ़ की 298 किलोमीटर की दूरी घटकर महज 22 किलोमीटर रह जाएगी। अभी निर्मल से सरायगढ़ तक के सफर के लिए लोगों को दरभंगा, समस्तीपुर, खगड़िया, मानसी, सहरसा होते हुए 298 किलोमीटर की दूरी तय करनी होती है, लेकिन आज से यह दूरी मात्र 22 किलोमीटर रह जाएगी। आपको बता दें कि 2003 में पूर्व पीएम अटल बिहारी वाजपेयी ने इसकी आधारशिला रखी थी, जिसमें कोसी महासेतु पर ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर योजना के तहत सड़क मार्ग से जोड़ना भी शामिल था। लेकिन कुछ सालों बाद केंद्र में कांग्रेस की सरकार आ जाने के कारण रेलवे का काम धीमा पड़ गया था। लेकिन 2014 में फिर से केंद्र में भाजपा की सरकार आने के बाद कोसी रेल महासेतु पर युद्ध स्तर पर कार्य शुरू कर दिया गया। 18 सितंबर को कोसी रेल महासेतु के उद्घाटन को लेकर कार्यक्रम स्थल को सजाने के लिए मजदूर दिन रात काम कर रहे थे। रेलवे में कई बड़े अधिकारियों के द्वारा कार्य का जायजा लिया जा रहा था। बिहार विधानसभा चुनाव से पहले ही और कई सौगातें दे चुके हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, और कितनी सौगातें बिहार को मिलेगी ये तो आने वाले समय में ही पता चलेगा। ऐसी ही तमाम खबरों के लिए जुड़े रहे बिहार वाणी के साथ। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद।